अरे बाप रे बाप, बदमाश दादी मुन्ना को समुद्र में फेंक देती है। मुन्ना समुद्र में डूबने लगता है, बहुत जोर जोर से रोने लगता है। वहीं एक शार्क मछली मुन्ना को मारने आती है। मुन्ना डर के मारे भागने लगता है। वो जाल में फंसे डॉल्फिन मछली को छोड़ देता है। फिर मुन्ना उसको सारी बात बताता है, बदमाश दादी के बारे में। फिर डॉल्फिन मछली को बहुत गुस्सा आता है। वह बदमाश दादी को खा जाती है। मुन्ना के लिए एक लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।